माशाल्लाह फ्रेंड्स, ये देखिएगा कितना खूबसूरत गोल्डन कलर इसका माशाल्लाह हमारे कहवे का निकल आया है। और ये आप यकीन करें, सर्दियों में बच्चों को बाज़ को ना पेट में भी दर्द होने लग जाती है, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है पेट के अंदर, गला ख़राब है, फ्लू हो जाता है, नज़ला हो जाता है, तो उन सब के लिए आप यकीन करेंगे एक मैजिकल कहवा है। तो ये आप यूज़ करें, आपको किसी डॉक्टर की जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी किस्म की मेडिसिन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और ये आपने रात को सोने से पहले आपने इसको यूज़ करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम इन आवर किचन। मैं हूं आपका शेफ़ बदर और आप मेरे साथ देख रही हैं कुकिंग विद बदर। तो मैं आपकी खिदमत में आज लेके आया हूं होममेड कहवे की ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी। आप जानते हैं जैसे कि मौसम तेज़ी से चेंज हो रहा है और सर्दियों की आमद है, और उस मुनासबत से हर घर में तकरीबन ये बच्चों को, बुजुर्गों को प्रॉब्लम हो जाता है फ्लू का, नज़ले का, ज़ुकाम का, गले की खराश का, वरम का, ठीक है। इसके अलावा बलगम ऐसी आने लग जाती है जिसकी वजह से हर वक्त खांसता रहता है इंसान। तो हम आज आपको एक ऐसी रेसिपी बताएंगे कहवे की जिसकी वजह से ये सारे प्रॉब्लम्स आपके मिनटों और सेकंडों में ख़त्म हो जाएंगे, और वो जो हम पैसे भारी भरकम फीसें डॉक्टर्स को देते हैं उससे हम इंशाल्लाह ताला बच जाएंगे। तो आपने मेरी पूरी रेसिपी फॉलो करनी है, नोट डाउन करिए, इंशाल्लाह ताला इन सर्दियों में आपको ये प्रॉब्लम नहीं होने वाला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मज़ेदार और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद कहवा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने एक बर्तन ले लिया है और उसके अंदर हम ये 2 कप का जो है कहवा बनाएंगे। तो 2 कप आपने टी कप जो है वो इसमें पानी का सबसे पहले डाल देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये थोड़ा सा हम पानी इसमें तकरीबन 2.5 कप डालेंगे ताकि ये बॉयल होने के बाद हमारे एग्जैक्टली 2 कप जो है वो टी कप जो है वो इसके कहवे के रेडी हो जाए। अच्छा, इसमें अब हमने थोड़ा सा इसको बॉयल कर लेना है, फ्लेम थोड़ा सा मीडियम स्लो कर लेना है ताकि ये हमारा गर्म हो जाए। जी फ्रेंड्स, अल्हम्दुलिल्लाह ये देखिएगा पानी हमारा बॉयल हो गया है। अब हम इसमें अपने इंग्रेडिएंट डालने शुरू करेंगे। सबसे पहले आपने इसके अंदर अदरक डालना है। तो अदरक के हम 2 जो है वो टुकड़े इसमें डाल देंगे। देखिएगा ये हमने काट लिया है और 1 इंच के ये दो टुकड़े हैं 1-1 इंच के। तो ये आपने सबसे पहले डालना है। अदरक जो है वो इंतहाई फ़ायदेमंद होता है ह्यूमन बॉडी के लिए, और आपके गले की हर किस्म की सोजिश, वरम और खांसी, इसके लिए ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। तो इसमें हमने 2 इसके टुकड़े अदरक के डाल दिए हैं। उसके बाद हम डालेंगे 1 टीस्पून तकरीबन ग्रीन टी। ग्रीन टी जो है वो इंसानी बॉडी के लिए इंतहाई मुफीद है। मतलब किसी किस्म का मैदे का और आपके जो है स्टोमिक का प्रॉब्लम होए, किसी किस्म का हाजमे का प्रॉब्लम होए, तो उसके लिए ये बहुत है अच्छी चीज़ होती है आपकी ग्रीन टी जो है, सब्ज़ चाय जिसको कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसका कलर बहुत माशाल्लाह अच्छा आता है। उसके बाद हम डालेंगे इसमें 4 से 5 अदद लौंग। तो ये जो लौंग है ना, ये आपके हर किस्म के फ्लू, नज़ला और ज़ुकाम के लिए इंतहाई मुफीद है। तो ये आपने 4 से 5 इसमें लौंग भी डाल देने हैं। हाजमे के लिए और मैदे के लिए अक्सीर है आपकी सौंफ। तो 1 टीस्पून आपने इसमें सौंफ का डाल देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, माशाल्लाह। उसके बाद हम दारचीनी का 1 टुकड़ा यूज़ करवाएंगे। दारचीनी हर घर में जो है, आप देखें बिरयानी में, पुलाव में, हर किस्म के खाने में दारचीनी यूज़ हो रही होती है। तो आपने ये 1 टुकड़ा जो है इसका लाजमी यूज़ करवाना है इसके अंदर, इस कहवे के अंदर। ये आपके हर एंटीबैक्टीरियल होता है ये, और ये जो है फ़ौरन आपको किसी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, फ़ौरन जो है रिएक्शन देता है ह्यूमन बॉडी के अंदर जाके, और आपके हर किस्म का फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, गले की दर्द, खांसी वगैरह उसी वक्त ये आपकी रिजॉल्व कर देगा ये जो है। उसके बाद आपने सूखा पुदीना यूज़ करवाना है इसमें। ये यहाँ पे आप फ्रेश पुदीना भी यूज़ करवा सकते हैं। हमारे पास सूखा पुदीना मौजूद है तो हम 1 टीस्पून इसमें सूखा पुदीने का यूज़ करवा देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बादियान का फूल आप इसमें यूज़ करवाएंगे। ये भी हर घर में तकरीबन मौजूद होता है और ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है, इसका फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त होता है। और दूसरा, ये गले की सोजिश और हर किस्म के नज़ले ज़ुकाम के लिए अक्सीर है ये। उसके बाद 2 से 3 अदद आपने सब्ज़ इलायचियाँ यूज़ करवानी है। इसके हेड आपने ब्रेक कर लेने हैं और इसको इसमें आपने कहवे में शामिल करवा देना है। अब जो मैं आखिर में आपको बताने जा रहा हूँ वो एक बहुत ही मैजिकल प्रोडक्ट है, और वो आपको किसी भी पंसारी की दुकान से या आपको हकीम की किसी भी दुकान से मिल जाएगी। इसको हम कहते हैं, ये लकड़ी का एक टुकड़ा है, इसको हम कहते हैं मलट्ठी। इसका बहुत ही ज़बरदस्त मीठा किस्म का फ्लेवर होता है, और ये आपके गले के लिए और आपके नज़ला ज़ुकाम के लिए इंतहाई मुफीद है। ये आपने लाजमी इसमें यूज़ करवानी है अपने कहवे में, और इसको अच्छी तरह अब आपने काटना शुरू कर देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, इसमें आपने मिठास के लिए, वैसे मलट्ठी में हमारे बहुत अच्छी मिठास होती है और बहुत अच्छा इसका जायका होता है।
तो ये आप सिर्फ मलट्ठी यूज़ इसमें करवा सकते हैं। अगर कुछ आपको मीठा ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा टेस्टफुल करना चाहते हैं, तो इसके अंदर आप शहद भी यूज़ करवा सकते हैं। और आप इसके अंदर अगर शहद अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें गुड़ यूज़ करवा सकते हैं। तो हम इसमें गुड़ यूज़ करवा रहे हैं। ये आपने 2 कप के लिए 2 टेबल स्पून गुड़ यूज़ करवाना है इसमें। वो आपने इसमें थोड़ा सा पीस के गुड़ इसमें डाल देना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चीनी कभी यूज़ नहीं करवानी। शुगर जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होती है ह्यूमन बॉडी के लिए। तो ये आपने इसको अच्छी तरह आप जो है इसका रंग कलर निकालना है। आप ये देखें आपने गोल्डन कलर, ये देखिएगा ये गोल्डन कलर ये मलट्ठी की वजह से हमारे जो है ये आ रहा है। तो ये आपने जो है लाजमी इसमें मलट्ठी यूज़ करवानी है। और अगर आपको शहद अवेलेबल नहीं है तो आप गुड़ इसमें यूज़ करवा सकते हैं, क्योंकि गुड़ भी अक्सीर है आपके गले के लिए, फ्लू के लिए। ये थोड़ा सा गर्म होता है तो सर्दियों में ये बहुत ज़बरदस्त एक चीज़ है आपके कावे में डलने के लिए। अब इसको अच्छी तरह काट दें यहाँ तक कि ये गोल्डन हो जाए सारा। माशाल्लाह फ्रेंड्स, ये देखिएगा कितना खूबसूरत गोल्डन कलर इसका माशाल्लाह हमारे कहवे का निकला है। और ये आप यकीन करें सर्दियों में बच्चों को बाज़ को ना पेट में भी दर्द होने लग जाती है, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है पेट के अंदर, गला ख़राब है, फ्लू हो जाता है, नज़ला हो जाता है, तो उन सब के लिए आप यकीन करेंगे एक मैजिकल कहवा है। तो ये आप यूज़ करें। आपको किसी डॉक्टर की जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी किस्म की मेडिसिन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और ये आपने रात को सोने से पहले आपने इसको यूज़ करना है। इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो रात को सोने से पहले होता है अगर आप इसको यूज़ करें। बाकी सारे दिन में भी आप यूज़ कर सकते हैं। और आप इसको बच्चों को भी यूज़ करवा सकते हैं और बुज़ुर्गों को भी यूज़ करवा सकते हैं। सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान। इसको आप सर्दियों में यूज़ करें। आप इंशाल्लाह ताला मुझे दुआएं देंगे। हर किस्म के फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, गले की सोजिश, खांसी, हर किस्म के पेट के दर्द का ये इलाज है अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप इस कहवे को लाजमी यूज़ करें और मुझे बताइएगा कि ये आपको मेरी एक सर्दियों की रेमेडी कैसी लगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।